परिंदों की जीपीएस सिस्टम क्या है? सफर करने वाले परिंदे माइग्रेटिंग बर्ड्स हजारों किलोमीटर का रास्ता बिना भटके तय कर लेते हैं। साइंटिस्ट मानते हैं कि उनकी आंखों में एक खास प्रोटीन होता है जो उन्हें धरती के मैग्नेटिक फील्ड को देखने में मदद करता है। वो एक तरह से धरती के मैग्नेटिक नक्शे को देखकर सफर करते हैं। इस कारण भी कभी भी कोई रास्ता नहीं भटकते। ऐसी जानकारी के लिए हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और एक ऐसी जानकारी के लिए एक लाइक तो बनता है।